Okay, in the last lecture we have covered some queries. Okay, today we will continue with that query. Practical session, and so we will do the practicals. Okay, wait. Okay, I see here a SNGC database. Okay, SYIT database. SNGC, no? Okay, use SNGC database, show tables, tables, okay, select star from bonus, B-O-N-U-S, okay, and select from worker, W-O-R-K-E-R, worker. Okay, this two table we have created in the last practical session, and we have also done the some queries. Okay, today we will continue with the queries. Okay, in the bonus table we have the three columns, worker ID, budget and amount. Okay, sorry, I took bonus date and amount. Okay, and worker ID is a foreign key. Okay, it is a foreign key in bonus table, and worker ID is a primary key in the worker table. Okay, so we have created the table like that using the foreign key and primary key. In the worker table, worker ID is a primary key. Okay, we have created the primary key at the time of creation of the paper. First name, last name, salary, joining date and department. Okay, so these are the columns of the worker table, and these are the columns of the bonus table. Now, okay, what is the next query? Write an SQL query to print detail of workers whose salary lies between these and these. Okay, whose salary lies between these and these. So, our salary jo hai koi aur amount hum log le lete hain, theek hai? For example, this ka salary 10,000 to 50,000 है, ठीक है, 10,000 to 50,000 है. तो suppose write an SQL query to print the details of the worker whose salary lies between 10,000 to 50,000. तो what will be the query? Yes, चलो बताओ. Okay, ऐसे workers का records चाहिए मुझे कि जिसका salary 10,000 and 50,000 के बीच में है. Okay, workers whose salary lies between 10,000 and 50,000. तो what will be the query? चलो जल्दी से बताओ. Yes, student, these are the queries very important for you, okay, in this semester also and the next semester, next year when you will do the project, okay, at the time of database connectivity. So, aapko ye all queries you have to remember. Chalo. Yes, select staff from worker where salary between 10,000 and 50,000. Okay, Arun, good, okay. Chalo. Select staff from worker, let's start from worker. Okay, where, what is the column name? S-A-L-A-R-Y, salary. Okay, worker where salary between 10,000, yes, Kohinu, select start from salary between 10,000 and 5,000. Okay, तो where आएगा कि नहीं आएगा? Yes, अरुण ने where बोला है, कोहिनू ने where नहीं है, skip है. तो देखते हैं, we will try both the queries. Okay, दोनों लोग के देखते हैं, then you will get the idea. Okay, clear? हम लोग where निकाल देते हैं, ठीक है? Select staff from, yes, Kohinoor. Okay, select staff from table name. Okay, Kohinoor. Select staff from table name where salary. Okay, aapne select staff from salary likha, I think by after typing mistake hua hoga. Okay, it is a typing mistake, I think, Kohinoor. So, what is the correct query? Select staff from worker where, yes, where salary between 10,000 to 50,000. Okay, very good. Okay. So you can see the records, Kohinoor and Pooja,
दोनों का सैलरी 10,000 एंड 50,000 के बीच में है. ओके, इरशाद एंड अरुण दोनों का सैलरी 50,000 से ज्यादा है, वो रिकॉर्ड रिटर्न नहीं हुआ. ओके ओके चलो गुड. नाउ नेक्स्ट, व्हाट इज द नेक्स्ट क्वेरी? Who has joined in Feb 2014? Okay, तो उसका हमने date कॉलम नहीं लिया है. ठीक है, मतलब कॉलम है डेट कॉलम, बट उसको हमने डेट नहीं दिया था और डेटा टाइप. ओके, हमने वेयर के लिया, सो वी कैन नॉट परफॉर्म दैट. ओके चलो, राइट. नेक्स्ट इज राइट एन एसक्यूएल क्वेरी टू फेच द काउंट ऑफ एम्प्लॉइज वर्किंग इन डिपार्टमेंट एडमिन. ओके, राइट एन एसक्यूएल क्वेरी टू फेच the count of employees, to fetch the count of employees working in department admin, जो admin department में है ना. okay, वैसे employees count करके देना है कितने employees admin department में. so we don't have admin department, we have the HR department. तो HR department में कितने workers है वो हमको count करके चाहिए. okay, what will be the query? समझ में आया? from the worker table we want those records कि जिस एम्प्लॉइज का रिकॉर्ड्स एचआर है, बट काउंट वी नीड द काउंट. ओके, वी नीड द काउंट. उन्होंने क्या बोला है? राइट एसक्यूएल क्वेरी टू फेच द काउंट, काउंट हमको रिटर्न करवाना है ऑफ द एम्प्लॉइज वर्किंग इन डिपार्टमेंट ऑफ एचआर. हमारे उसमें एचआर है तो हम लोग एचआर यूज करते हैं. ठीक है, व्हाट इज द क्वेरी? यस, वन आंसर इज देयर. ओके, सिलेक्ट काउंट स्टार फ्रॉम वर्कर वेयर डिपार्टमेंट इक्वल्स टू एचआर. ओके अरुण, okay, now I'm writing it. Arun's query, select count staff from worker where department, what is the column name? department department, where department equals to HR. Okay, HR. Okay, so query is correct. Okay, Arun, very good. So, kitna employees hai? 2 employees hai. Okay, yes, Irshad, select employee department count from worker where department HR. Okay, you can write that. Aap aise bhi kar sakte ho. To kya aajaega? Employee department aajaega. Okay, Irshad ne jo query diya, usne usse select kya karwaya hai? Employee department. तो यहाँ पे काउंट डिस्प्ले हो रहा है, तो वहां पे क्या डिस्प्ले होगा? एम्प्लॉय डिपार्टमेंट आल्सो डिस्प्ले. ठीक है, बस उतना ही डिफरेंस है. मतलब डिपार्टमेंट एचआर 2 टाइम्स रिपीट होगा. ओके, तो उतना ही डिफरेंस है. वो क्वेरी इज करेक्ट. ईशा का क्वेरी भी करेक्ट है, अरुण का क्वेरी भी करेक्ट है. गुड. ओके, यस यस स्टूडेंट, प्लीज आई होप यू आर राइटिंग द क्वेरीज इन योर नोटबुक. ओके, यू हैव टू राइट. ओके, यू हैव टू राइट ऑल दिस क्वेरीज. ये सबको लिखना है. ओके, आई विल आस्क at the time of practical. okay, आपको ये submit करना है. yes, good. ठीक है, चलो. write SQL query to fetch worker names with salaries greater than equals to 50,000 करते हैं हम लोग, क्योंकि हमारे में 50,000 है. okay, and less than 10,000. ठीक है, हमारे उसके हिसाब से हमको ऐसा queries चाहिए, worker के name चाहिए जिसका salary 50,000 से ज्यादा है. okay, and 10,000 से कम है. ऐसा तो कोई रिकॉर्ड है क्या? नहीं है ना, क्या है? ओके, तो हम लोग थोड़ा जो डिजिट्स है, ये जो नंबर्स हम लोग चेंज कर देते कि जिसका सैलरी 40 से, जिसका सैलरी जो है वो 50 से ज्यादा है एंड 20 से कम है. ओके, 50 से ज्यादा है एंड 20 से कम है, ऐसे रिकॉर्ड्स मुझे चाहिए. ओके, व्हाट विल बी द क्वेरी? इसका सैलरी 50 से ज्यादा है एंड लेस देन 20, वैसे रिकॉर्ड्स मुझे चाहिए. राइट एसक्यूएल क्वेरी टू फेच वर्कर नेम्स. ओके, टू फेच क्या बोला है? वर्कर नेम्स बोला है. वर्कर नेम्स विद सैलरी ग्रेटर देन इक्वल्स टू 50 एंड लेस देन इक्वल्स टू 20, या तो 25 जो भी आपको लेना है. व्हाट विल बी द क्वेरी? यस, रीड द क्वेरी, रीड करो क्वेश्चन एंड बताओ मुझे. टू फेच वर्कर नेम. ओके, जो बोला है वही फेच करना है मुझे. यस, चलो, आई एम वेटिंग. चलो, राइट एसक्यूएल क्वेरी टू फेच वर्कर नेम्स विथ सैलरी ग्रेटर देन दिस
at less than this. Yes. कोई टाइप कर रहा है क्वेरी, कोई बता रहा है? Yes or no? Anyone has given the answer? I'm waiting, students. चलो आप लोग ही बताओगे मुझे. Yes, कौन है? Yes. शाकिब. शाकिब, what was the query? चलो बताओ मुझे. रजा. Yes, रिंकी. No exact idea. Okay, idea नहीं है तो भी you can tell ना. We will try. ऐसा नहीं कि correct ही बताना है. We will try. अगर wrong होगा तो हम लोग correct करेंगे. अरुण, you can try ना. Try कर सकते हो. Yes, Nitin, V Pratap, Abhibha, Sarfraz, बहुत सारे students हैं. Chetan, Mimla. चलो बताओ क्या करना है स्टेप बाय स्टेप. चलो राइट एसक्यूएल क्वेरी टू फेच वर्कर नेम. ओके, तो राइट एसक्यूएल क्वेरी टू फेच वर्कर नेम. हमको वर्कर्स का नेम चाहिए तो हम लोग क्या लिखेंगे? सिलेक्ट वर्कर नेम. वर्कर नेम एफ नेम. अगर आपको लास्ट नेम भी लेना है तो यू कैन कॉन्केट भी कर सकते हो. आप कॉन्केट भी कर सकते हो फर्स्ट नेम एंड लास्ट नेम का. ओके, अगर आपको दोनों साथ में चाहिए तो. ओके, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, अदरवाइज यू कैन राइट द फर्स्ट नेम ऑल्सो. सिलेक्ट फर्स्ट नेम फ्रॉम टेबल नेम. डब्ल्यू ओ आर के ई आर वर्कर. ओके, आगे क्या बोला है? राइट एसक्यूएल क्वेरी टू फेच वर्कर नेम. तो ये तो हमने लिखा राइट एसक्यूएल क्वेरी टू फेच वर्कर नेम. इसके लिए वी हैव रिटन द सिलेक्ट एफ नेम फ्रॉम वर्कर. ओके, विच सैलरी इज ग्रेटर देन दिस एंड लेस देन दिस. तो वो क्या लिखेंगे इसके लिए? सिंपल, वेयर वेयर सैलरी जो इजी है, कुछ है नहीं उसमें. वेयर सैलरी ग्रेटर देन इक्वल्स टू 50,000. एंड दूसरा कंडीशन लिखो, एंड सैलरी ग्रेटर देन 50,000 एंड सैलरी लेस देन इक्वल्स टू 25,000 कर दो. एम्प्टी सेट. व्हाई एम्प्टी सेट? क्यों एम्प्टी सेट आया? व्हाट इज द आंसर? आउटपुट क्या है एम्प्टी सेट? तो सैलरी 50,000 से ज्यादा है तो 50,000 सैलरी तो है. ओके, एंड सैलरी लेस देन 25,000 है ना, लेस देन तो है. Yes, students. Yes, कोई try करेगा क्या है? To fetch worker names which salary is greater than this and less than this. तो query हमने right लिखा है ना? Query is correct where S A salary greater than. चलो salary greater than 20 लिखते हैं. Okay. And salary less than equals to, yes, greater than equals to 24. हाँ, हम लोग जो भी दे, देखो यहाँ पे where salary greater than equals to 20,000 है. 20,000 से ज्यादा तो है ही ना. 24 ये सारे 20 से ज्यादा ही है. इंडिविजुअली रन करके देखते हैं हम लोग. एक मिनट.
ओके 20,000 से ज्यादा है एंड ओके एंड एक क्वेरी तो रन हो रहा है एंड तो उसके लिए हमको और कुछ यूज करना पड़ेगा एंड ये वाला है ओके देखते इसका क्या है ओके यस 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 सॉरी स्टूडेंट दिस इज अ सब क्वेरीज नेस्टेड क्वेरीज है ये नेस्टेड क्वेरी वी हैव टू यूज ओके ये नहीं करवाया ना मैंने आपको यस यस नहीं ऐसे नहीं कर सकते हम लोग इरशाद सिलेक्ट फ्रॉम वर्कर वेयर सैलरी एंड ग्रेटर देन इक्वल्स नहीं ऐसे हम लोग नहीं कर सकते नो इश्यू चलो ओके तो क्या क्वेरी है एक्चुअली ये नहीं हाँ ये दिस इज ना इसको हम लोग बोलते हैं आई थिंक इन मैंने करवाया ना आप लोगों को इन करवाया कि नहीं यस इन कंसेप्ट हो गया यस ना हाँ ओके तो सिलेक्ट कॉन्केट जाने दो ठीक है ये कॉन्केट छोड़ो उसको सिलेक्ट फर्स्ट नेम फ्रॉम वर्कर नेम वेयर वर्कर आई डी इन ओके वेयर वर्कर आई डी इन वर्कर आई डी इन क्या चाहिए कि जिसका जो सैलरी बिटवीन 5,000 एंड 10,000 ओके तो इन क्वेरी इन लोगों ने यूज किया यस तो देखो ऐसा हमको बोलना नहीं आया ऑल्सो फॉरगेट मैं भी भूल गई थी ये इन द कंसेप्ट ओके तो जिसका आई डी जो है वो सॉरी जिसका सैलरी बिटवीन 5,000 एंड 10,000 ओके कंडीशन क्या है कि सैलरी ग्रेटर देन दिस एंड लेस देन दिस ओके सैलरी इतना ग्रेटर होना चाहिए इतना लेस देन होना चाहिए तो उन्होंने क्या क्वेरी लिखा है सिलेक्ट फर्स्ट नेम फ्रॉम द वर्कर ठीक है वर्कर टेबल में से हमको फर्स्ट नेम चाहिए कि जिसमें वर्कर आई डी इन जिसका वर्कर आई डी किस में होना चाहिए कि जिसका सैलरी ये एंड ये है तो इन्होंने इन यूज किया ठीक है हम लोगों ने इन यूज किया है ओके तो हम लोग ट्राई करते रन करते देन आपको समझ पाएगा ओके सिलेक्ट फर्स्ट नेम ठीक है अभी हम लोग कॉन्केट नहीं करते जस्ट फर्स्ट नेम रिटर्न करवाते हैं सिलेक्ट फर्स्ट नेम फ्रॉम वर्कर ये स्टूडेंट प्लीज ऐसे भूलना नहीं है ओके सिलेक्ट फर्स्ट नेम फ्रॉम वर्कर वेयर वेयर ठीक है वर्कर आई डी वेयर वर्कर आई डी इन इन ठीक है तो इन के अंदर वी हैव टू रिटर्न अनदर क्वेरीज ओके क्या क्वेरी हमको चाहिए सिलेक्ट वर्कर आई डी आपको सिलेक्ट करना होते हैं फ्रॉम वर्कर टेबल वेयर वेयर सैलरी वेयर सैलरी बिटवीन 20 एंड उसका ले रहे हैं ना ओके 24 लेते हैं पूजा जिसका सैलरी 20 एंड 5 एक्चुअली ये भी नहीं होगा नो ये बिटवीन बोला है ना तो 20 एंड 50 हमको क्या बोला है जिसका सैलरी ओके जिसका सैलरी 24 से कम एंड 50 से ज्यादा तो 24 से कम या तो 25 से कम एक ही है कोहिनूर एंड 50 से ज्यादा तो 50 से ज्यादा कौन है ओके हाँ बराबर है ओके सिलेक्ट एफ नेम फ्रॉम वर्कर आईडी इन सिलेक्ट डब्ल्यू फ्रॉम वर्कर वेयर सैलरी बिटवीन 20 to 50 अगर 20 to 50 के बीच में हम लोग ले ओके तो 20 to 50 में तो सब आ रहा है ना 45, 56 20 to 50 ओके यो 56 एंड 50 आ रहा है ओके यस इरशाद सिलेक्ट स्टाफ फ्रॉम वर्कर वेयर सैलरी क्या लिखा है आपने ये वेयर सैलरी आईडी लिखा है क्या ये सेम क्वेरी वी कैन राइट बिटवीन क्वेरी से भी हम लोग कर सकते हैं ना सिलेक्ट स्टाफ फ्रॉम वर्कर वेयर वेयर सैलरी ये तो ऊपर भी हमने किया सैलरी बिटवीन
Yes. The salary between ये तो होगा ही ना, ये तो होगा ही, ठीक है। हमको क्या चाहिए था? ओके, ये तो होगा ही। व्हाट वी वांट टू डू, हमको क्या करना है कि राइट एसक्यूएल क्वेरी टू ओके। वर्कर नेम्स विद सैलरी ग्रेटर देन 50,000, जिसका सैलरी 50,000 से ज्यादा है एंड जिसका 10,000 से कम है। वैसे चाहिए, अगर 50,000 से ज्यादा है तो कौन है, 50,000 से ज्यादा कौन है? इरशाद एंड अरुण। ओके ओके। एंड 25 से अगर हम लोगों ने कम किया तो क्या आना चाहिए? 24। तो ऐसा कंडीशन हमको चाहिए, तो उसके लिए क्या यूज करोगे? यस, समझ में आया? क्या रिकॉर्ड्स रिटर्न चाहिए, यस और नो? कि ऐसे हम लोग कर रहे हैं तो वो तो कॉमन जनरल जस्ट बिटवीन से हो रहा है, तो उसमें इनकी जरूरत तो है नहीं। वी कैन नॉट यूज इन हियर, ठीक है, उसकी जरूरत है नहीं। हमको दो कंडीशन साथ में चाहिए। यस, रिशाद ने कहा था 5,000 एंड, हाँ वो तो वर्क कर रहा है, वो तो वर्क कर रहा है, बट मुझे क्या चाहिए कि जिसका सैलरी जो है, द सैलरी शुड बी ग्रेटर देन 50, ओके, एंड एंड लेस देन जो है वो 25। ऐसा कंडीशन लिखूं जो 25 में एक कोहिनूर का रिकॉर्ड रिटर्न होना चाहिए एंड दूसरा इरशाद एंड अरुण का रिकॉर्ड रिटर्न होना चाहिए। लेस देन एंड ग्रेटर देन दोनों मुझे करना है, तो क्या कर सकते हैं हम लोग? यस, सिलेक्ट, एनीवन कैन ट्राई? यस, कोई सजेशन? सिलेक्ट स्टाफ फ्रॉम वर्कर दैट सैलरी ग्रेटर देन इक्वल्स टू, जिसका सैलरी 50 से ज्यादा है एंड सैलरी लेस देन 25 से कम है। ठीक है, तो एम्प्टी सेट आ रहा है, एक्चुअली एम्प्टी सेट नहीं होना चाहिए ना। आउटपुट क्या आना चाहिए कि 50,000 से ज्यादा है, 50,000 से ज्यादा कौन है सैलरी में? इरशाद एंड अरुण। ओके, वो आना चाहिए। ओके ओके, वी कैन राइट और लिख सकते हैं ना हम लोग, वी कैन राइट और। यस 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 यस, और सैलरी लेस देन, सॉरी, यस, कोहिनूर, पूजा भट्ट, ये सब आ गए, जिसका सैलरी ओके 5,000 लिख दिया मैंने। वेट बेटा, वेट वेट वेट, ओके, और सैलरी लेस देन 25,000। वेट स्टूडेंट्स, ओके, वी कैन राइट द और कंडीशन, ठीक है। हम लोग और कंडीशन हम लोग लिख सकते हैं, एक मिनट का, यूज एसएनजीसी डेटाबेस है ना, एंड सिलेक्ट स्टार्ट फ्रॉम वर्कर, ओके, नाउ वी आर रिटर्न क्वेरी, select f name from
workers where salary, ओके सैलरी ग्रेटर देन इक्वल्स टू 50,000, चलो 50,000 से ज्यादा होना चाहिए, और जिसका सैलरी लेस देन होना चाहिए, किससे लेस देन होना चाहिए, 25,000, ओके सेमीकोलन, ओके नाउ इट इज करेक्ट, ओके नाउ देखो व्हाट इज द क्वेरी, सैलरी जिसका 50,000 से ज्यादा है, तो 50,000 से ज्यादा किसका है, ईशा देन अरुण, तो ईशा देन अनु रिटर्न हो रहा है, और जिसका सैलरी 25 से कम है, 25 से कम किसका है, कोई नहीं, तो उसका रिटर्न हो रहा है. नाउ दिस इज द करेक्ट क्वेरी, ओके व्हाई, बिकॉज़ देखो क्या था हमारा जो क्वेश्चन क्या था, राइट एसक्यूएल क्वेरी टू फेच वर्कर नेम्स विद सैलरी ग्रेटर देन इक्वल्स टू 50,000, ओके 50,000 से ज्यादा होना चाहिए, 50,000 से ज्यादा कौन है, ईशा देन अरुण, तो वो रिटर्न हो रहा है, एंड जिसका सैलरी लेस देन इक्वल्स टू 10,000, ठीक है, हमने 20,000 यहाँ पे ये उन्होंने जो लिया है लैक लिया वो हमारा टेबल में है नहीं, तो हमने क्या कर दिया उसको दूसरा नंबर ले लिया, ओके इसका सैलरी 25,000 से कम है, तो 25,000 से कम कौन है, कोई नहीं, 24,000, तो सारे रिकॉर्ड सभी रिटर्न हो रहे हैं. नाउ दिस इज द करेक्ट क्वेरी, ओके क्लियर, नाउ क्लियर, यस और नो स्टूडेंट्स, क्या किया हम लोगों ने और यूज किया, ओके तो कभी कभी ऐसे ट्राई करके देखना पड़ता है, ओके ऐसे हम लोग डायरेक्टली क्वेरी नहीं लिख सकते, वी हैव टू रन दी क्वेरीज, ओके कभी लगता ही ऐसा, पहला मुझे लगा यस यहाँ पे हम लोग एंड यूज कर सकते हैं, बट जब एंड यूज किया तो आउटपुट क्या आया, एम्प्टी सेट आया, ओके व्हाई, व्हाट इज व्हाई एम्प्टी सेट आया, बिकॉज क्या था कि एंड मतलब क्या, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एंड, एंड मतलब क्या, ये भी फुलफिल होना चाहिए कंडीशन, फर्स्ट कंडीशन ऑल्सो फुलफिल एंड सेकेंड कंडीशन मस्ट बी फुलफिल, बोथ द कंडीशन मस्ट बी फुलफिल इन द एंड, ओके एंड जो ऑपरेटर हम लोग यूज करते हैं एंड या तो कीवर्ड जो यूज कर रहे हैं उसमें क्या होना चाहिए था, दोनों फुलफिल होना चाहिए था, इसलिए वो एम्प्टी सेट आ रहा था, जिसका सैलरी 50,000 से ज्यादा एंड 25,000 से कम था, ऐसे तो पॉसिबल है नहीं, ओके इसलिए तो आउटपुट क्या आ रहा था, एम्प्टी सेट आ रहा था. अभी हमने क्या यूज किया, और यूज किया, ठीक है, और यूज किया, और यूज किया मतलब ये भी ट्रू एंड ये भी ट्रू, ओके सरप्राइज, ओके सो नाउ दिस इज अ करेक्ट क्वेरी. तो कभी कभी जैसे हमको लगता है वैसे नहीं हम लोग रन कर पाते यहाँ पे, जनरली आप क्या, मैं भी यहाँ पे एंड देखा तो मैंने भी यहाँ पे एंड ही मैं लिख रही थी, बट जब उसको हमने देखा रन करके तो समझ में आया कि एंड करे तो एम्प्टी सेट आ रहा है, तो ऐसे यू हैव टू ट्राई, ओके सो प्रैक्टिकल इज वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, ओके इसीलिए ट्राई करना जरूरी है, ओके चलो, ओके नाउ नेक्स्ट क्वेरी, व्हाट इज द नेक्स्ट क्वेरी, तो यहाँ पे इन्होंने इन लिखा है, ओके तो इन की भी कोई जरूरत नहीं, नो नीड टू राइट इन, ओके इन कंडीशन यहाँ पे लिखा है तो इन की भी कोई जरूरत नहीं है, ओके वी कैन डायरेक्टली राइट जो भी हमने क्वेरी लिखा वैसा हम लिख रहे हैं, तो इनकी भी कोई जरूरत नहीं है, तो नेसेसरी कभी भी कोडिंग को ना ऐसे लेंदी नहीं बनाना है, जितना हो सके उतना शॉर्ट में कोडिंग करके वी हैव टू ट्राई, क्योंकि जितना लेंदी कोडिंग करोगे उतना ज्यादा आपको डिफिकल्टी होगा, तो एवरी कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है या तो कोई भी क्वेरीज वगैरह है तो ऑलवेज ट्राई करो कि शॉर्ट में सिंपल में आउटपुट मिल जाए, ओके यू नो कि यू कैन राइट द क्वेरीज या तो प्रोग्रामिंग इन डिफरेंट डिफरेंट वेज, कोई एक ही लाइन में लिखता है सी इक्वल्स टू ए प्लस बी, कोई अलग अलग लाइन में लिखता है, कोई एक ही लाइन में वेरिएबल डिक्लेयर करता है, देयर आर डिफरेंट डिफरेंट वेज, डिपेंड्स ऑन द पर्सनल व्यू, ओके कि हम लोग कैसे कर पाता है, ठीक है, तो नेसेसरी ज्यादा आपको बड़ा बड़ा कोडिंग करने की जरूरत नहीं है, ओके ऑलवेज राइट स्मॉल एंड सिंपल कोडिंग करना है, ठीक है, जैसे हम लोग पढ़ेंगे इन द क्वालिटी लास्ट सेमेस्टर में, लास्ट डे के लास्ट सेमेस्टर में, सिक्स सेमेस्टर में, कि कोड जो है वो क्वालिटी वाइज गुड होना चाहिए, मतलब सॉफ्टवेयर का जो क्वालिटी है डिपेंड्स ऑन द कोड ऑल्सो, कि कोड कितना सिंपल लिखा है, ठीक है, जितना ज्यादा सिंपल कोड उतना ही ईजी वो टेस्टिंग में रहता है, पढ़ेंगे हम लोग बाद में, चलो नाउ नेक्स्ट इज राइट एन एसक्यूएल क्वेरी टू फेच द नंबर ऑफ वर्कर्स फॉर ईच डिपार्टमेंट इन द डिसेंडिंग ऑर्डर, ओके चलो बताओ मुझे, अगेन आई एम रीडिंग दिस सेम क्वेश्चन, राइट एन एसक्यूएल क्वेरी, राइट एसक्यूएल क्वेरी टू फेच, ओके फेच मतलब रिटर्न करवाना, टू फेच द नंबर ऑफ वर्कर्स, क्या फेच करवाना है, नंबर ऑफ वर्कर्स मतलब काउंट करके देना है कितने नंबर ऑफ वर्कर्स है हर एक डिपार्टमेंट के लिए, फॉर ईच डिपार्टमेंट इन डिसेंडिंग ऑर्डर, वो भी कौन से ऑर्डर में, डिसेंडिंग ऑर्डर है, तो बताओ मुझे जरा, सोचो एंड टेल मी व्हाट विल बी द क्वेरी, नहीं समझ में आ रहा है तो उसको नोटबुक में लिखो एंड देन रीड टू टू थ्री टाइम्स, सिलेक्ट फर्स्ट नेम, ओके ओके फेच द नंबर ऑफ वर्कर्स
count star from worker order by F name descending. Okay, Rishad ने query दिया है, good. Sarfaraz ने भी दिया है. Select department count worker ID number of workers. Yes, ये number of workers क्या है Sarfaraz? Okay, आपने try किया है. Okay, number of workers from worker group by department order by number of descending. Okay, ठीक है, चलो try करते हैं. आपने try किया, good. चलो हम लोग इरशाद का देखते हैं. ठीक है, इरशाद ने जो क्वेरी बोला है दैट वी आर ट्राइंग. सिलेक्ट फर्स्ट नेम ओके, काउंट करना है, उसने सारा ही काउंट किया है. ओके चलो ट्राई करते, जस्ट वी आर ट्राइंग. ओके देन उसको हम लोग मॉडिफाई करेंगे. ओके फ्रॉम वर्कर टेबल order by F name descending DPSC. Okay, तो क्या आंसर आ रहा है? कोहिनूर करके 4 आ रहा है. ओके क्या हमारा क्वेश्चन, what was the question? Write an SQL query to fetch number of workers fetch करना है. कितने workers हैं हमारे table में? तो कितने workers हैं हमारे table में? 1, 2, 3, 4 वर्कर्स है फॉर इच डिपार्टमेंट. हर एक डिपार्टमेंट के लिए. तो आईटी में कितना है? 1 है. एचआर में कितना है? 2 है. कंप्यूटर में कितना है? 1 है. वो मुझे आउटपुट चाहिए इन डिसेंडिंग, वो भी डिसेंडिंग ऑर्डर्स में. ओके इन डिसेंडिंग ऑर्डर्स. तो व्हाट आउटपुट वी वांट, हमको क्या चाहिए? काउंट करके आईटी में कितना है, एचआर में कितने हैं, कंप्यूटर्स में कितने हैं. ओके वो हमको आउटपुट चाहिए, वैसे आउटपुट चाहिए. चलो अगेन इससे नहीं हुआ और कोई मॉडिफिकेशन करेगा. ऑर्डर बाय रिप्लेस ग्रुप बाय चलेगा. ओके ग्रुप बाय यूज करते हैं. चलो रीजॉइन करो स्टूडेंट्स. ओके प्लीज रीजॉइन ग्रुप बाय. ओके चलो ट्राई करते हैं. रिशाद ने एक सजेशन दिया. यस एक क्वेरी आंसर है. क्या आंसर है? यस सरफराज आपका चेक करते हैं हम लोग. एक मिनट. ग्रुप